नमस्कार एवरीवन, माय नेम इज नवीन कुमार, आई एम फैकल्टी ऑफ फिजिक्स एट राव पब्लिक स्कूल। नाउ इन दिस वीडियो वी विल लर्न अबाउट किरचॉफ्स लॉज। बिफोर गोइंग इन डिटेल अबाउट किरचॉफ्स लॉ, लेट मी टेल यू कि किरचॉफ्स लॉ बनाई क्यों गई थी। नाउ किरचॉफ्स लॉ वाज डिजाइंड एंड वाज प्रिपेयर्ड टू सॉल्व कॉम्प्लिकेटेड इलेक्ट्रिकल सर्किट्स, टू फाइंड आउट देयर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस और find out current or potential, we use Kirchhoff's law. Okay, so this Kirchhoff's law was designed to solve the complicated circuits. So before going in detail about Kirchhoff's law, let us understand few of the terminologies which we are going to use in solving these questions. Okay, first thing is electrical network. Electrical network hote kya hai pehle cheez. So you can see here a complicated circuit or a complicated patterns in which the electrical devices are connected is a electric network. Okay, इस circuit को हम क्या बोल देंगे, electric network. Now दूसरी चीज आती है junction. ठीक है, देखो junction, this is a point. Okay, now here you can see at this point current from different directions are coming and meeting together here and going in the other direction. That means हम junction को क्या बोल सकते हैं, एक ऐसा point electrical network में जहां पर conductors आके मिलते हैं, जहां पे current आके मिलता है, that point is known as a junction. Okay, so here if we name it as A, B, C, D, E and F as these points, then A is a junction. Similarly, this D is a junction. Here current from different directions is coming and meeting, or simply it is going from that point. So इस circuit के अंदर A और D क्या होंगे, junction होंगे. Okay, the next thing is loop or mesh. दोनों एक ही चीज होते हैं, loop बोल सकते हैं हम या फिर mesh भी बोल सकते हैं. A closed circuit is a loop or a mesh. So in this diagram A B C D A is a loop. यहां पर देखो सारे एक दूसरे से connected है, तो ये क्या बन गया, एक mesh बन गया. Okay, similarly तो यहां पर हमारे पास कौन कौन से loop है, loop है A B C D A, this is a loop. और यहां पर एक दूसरा loop भी दिख रहा है A D E F. So A D E F is a another loop. Okay, so we are having two loops here. One is this one, second one is this one. Now third term is a branch. Okay, now branch is any part of the circuit, any line of the circuit between two junctions. In दो junctions के बीच में जो line होगी इसको हम क्या बोल देंगे, ब्रांच. सो हेयर ए बी सी डी, यहां पर ये कंप्लीट लाइन क्या है, ब्रांच. ठीक है, दो जंक्शंस के बीच में जो लाइन होगी दैट इज नोन एज अ ब्रांच. क्लियर है सबको अबाउट दीज टर्मिनोलॉजीज. ओके, नाउ लेट अस डिस्कस किरचॉफ्स लॉ. एज यू नो किरचॉफ्स लॉ वाज डिजाइंड फॉर सॉल्विंग कॉम्प्लिकेटेड सर्किट्स. ओके, सो किरचॉफ्स लॉ की दो स्टेटमेंट्स हैं, दो लॉज हैं. वन इज नोन एज के सी एल, किरचॉफ्स करंट लॉ, किरचॉफ्स करंट लॉ, और सिंपली हम इसको रूल भी बोलते थे, किरचॉफ्स करंट रूल. नाउ ये रूल क्या बोलता है कि किसी एक जंक्शन पे टोटल करंट या फिर एल्जेब्रिक सम ऑफ द करंट इज जीरो. That means summation I is zero as per the Kirchhoff's current rule या फिर Kirchhoff's current law. Now इस चीज को देखो, समझते हैं यहां पर. Let at this junction A current, its name is I1, its name is I2, कुछ भी नाम दे सकते हो, this is I3. Okay, so यहां पर देखो junction A पर current I1 is coming, I2 is coming. Okay, so हम इन दोनों को ऐड कर दें, दोनों आ रहे हैं,
और जा रहे हैं, तो इसका मतलब ये किसके इक्वल है, आई थ्री के इक्वल हो गए। ओके, दिस वॉज सेड बाय किरचॉफ्स रूल। नाउ इसके दो साइन कन्वेंशन हैं, आप लोग वो याद रखना। फर्स्ट साइन कन्वेंशन क्या बोलता है, यू कैन टेक करंट विच इज एंटरिंग एज पॉजिटिव, और यू कैन टेक सेकेंड रूल के अकॉर्डिंग यू कैन टेक करंट विच इज लिविंग एज नेगेटिव। ओके, सो द करंट विच इज एंटरिंग इज टेकन एज पॉजिटिव एंड द करंट विच इज लिविंग इज टेकन एज नेगेटिव। लिविंग मीन्स लिविंग द जंक्शन। ओके, सो इन दोनों रूल्स को भी हम ये इक्वेशन बनाएंगे तो भी सेम ही बनेंगे। देखो I1 is entering, so we will have to take it as positive. Okay, now I2 is entering, so we have to take it as positive. And I3 is leaving, so we will be taking it as negative. Okay, and according to Kirchhoff's rule, this is summation is zero. So summation is zero. By solving it, we got I1 plus I2 is equals to I3. ओके, सो दिस इज किरचॉफ्स करंट रूल। नाउ लेट अस डिस्कस द सेकंड रूल, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ, और हम इसको सिंपली क्या बोलते हैं, के वी एल, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ और किरचॉफ्स वोल्टेज रूल। नाउ एज पर दिस रूल मैथमेटिकली वी कैन से the total sum of potential drop in a mass is zero. Okay, ye rule kya bolta hai, total potential drop in a loop or in a mass is zero, sum of all the potentials. Okay, so in is law ko apply karne se pehle hum do cheeze dekhenge, pehle to ek to hum decide karenge loop kaun sa hai. So let's suppose a B, C, D is a loop और हम इसको वन मान लेते हैं, A, D, E, F is the loop, इसको सेकेंड लूप मान लेते हैं। ओके, एंड यू हैव टू टेक डायरेक्शन ऑफ ट्रेवर्सल, दैट मीन्स कोई भी आप डायरेक्शन ले सकते हो, जरूरी नहीं कि एक ही डायरेक्शन हो, यू कैन टेक एनीथिंग। ओके, बिफोर दैट मैं भी आपको एक और चीज बता देता हूं, जस्ट लाइक एज बैटरीज, इसमें तो पोलैरिटी होती है पॉजिटिव एंड नेगेटिव, आप इजीली फाइंड आउट कर सकते हो। इन केस ऑफ द रेजिस्टर्स करंट एंटरिंग पॉइंट इज टेकन एज पॉजिटिव एंड द पॉइंट फ्रॉम वेयर करंट इज लीविंग इज टेकन एज नेगेटिव। ओके, तो इस चीज में कंफ्यूज नहीं होना है। लेट्स सपोज करंट यहां से एंटर हो रहा है, तो दिस टर्मिनल इज पॉजिटिव एंड दिस टर्मिनल इज नेगेटिव। ओके, सो दिस इज किरचॉफ्स वोल्टेज रूल एंड हाउ टू अप्लाई दिस रूल, उस चीज को भी हम देख लेते हैं। हम क्या करेंगे, लूप डिसाइड करने के बाद वी विल डिसाइड द डायरेक्शन ऑफ ट्रेवर्सल, कोई भी डायरेक्शन हो सकती है, जरूरी नहीं है हमेशा ही क्लॉकवाइज हो, एंटी क्लॉकवाइज भी ले सकते हैं। ओके, सो लेट्स सपोज द नेम्स ऑफ दिस रेजिस्टर्स आर आर वन आर टू, ओके मेक इट वन ओनली, this is R3, this is battery having potential 1, this is 2, this is R4. Okay, so मैं आपको एक लूप में इक्वेशन बना के बता देता हूं। इन लूप A, B, C, D, A. Okay, let's suppose we are starting from this point. तो पहले इनके सारे मार्क कर देते पॉइंट्स, this is positive, this is negative, this is positive, this is negative. Okay, so यहां से start करें हम। First device we encounter is resistor. Okay, and the last terminal of this resistor is negative. So put here it is negative, minus 3. Then we move to the next device. Next device is again a resistor. So this is last terminal is negative. So it is negative. R3, I1 is current and here the last terminal is positive. Okay. Now, अब यहां पे एक चीज देखी हमने,
वी ऑलवेज लुक फॉर द लास्ट टर्मिनल. ओके, यहाँ पे एक और चीज भी अक्सर आप लोग करते हो, दैट इज इफ द डायरेक्शन ऑफ करंट इज ऑपोजिट टू योर डायरेक्शन ऑफ ट्रेवल्स देन यू कैन मार्क इट एज पॉजिटिव और नेगेटिव. ओके, वो भी एक रूल है, वो भी एक साइन कन्वेंशन है, बट आप इस तरीके भी कर सकते हो, इट इज क्वाइट इजी एज वेल. ओके, नाउ दिस इज द केसीएल, हाउ टू अप्लाई KVL in a loop. This is for your practice. You can practice at your home and you can match the equations like this. Okay? Thank you very much.